Hello students, today we are going to start our history part of social studies, that is chapter number 1, the medieval period in India, where, when and how. So let's begin our chapter. The study of human past is called history. Jo study human past se deal karti hai, use history kehte hain. For ease of study, it is divided into 3 phases. Easily hum history read kar sakein, study kar sakein, isliye ise further 3 parts mein divide kiya gaya hai. Ancient history, medieval history and modern history. In class 6, we learn about the ancient period of human history. Class 6 में हमने ancient period के बारे में पढ़ा. This year we shall learn about the medieval period. और इस year हम पढ़ेंगे medieval history के बारे में. The term medieval comes from the Latin words medius and evum. जो term है medieval, वो Latin word से लिया गया medius and evum, जिसका मतलब होता है middle age. The medieval period of India history extend from 8th century to 18th century CE. जो medieval period है इंडिया की वो extend करती है from 8th century to 18th century. Major development along this period. The study of the medieval period of India is a huge challenge to historians. जो study है medieval India की medieval period की वो historians के लिए बहुत ही challenging था. Largely क्यों? Because of the scale and variety of development. क्योंकि बहुत सारी varieties की development हुई थी that occurred over the period. At different moments in this period, अलग अलग time पे इस period के दौरान new technologies made their appearance. मतलब new technologies आ चुकी थी. Like the Persian wheel in irrigation, जैसे Persian wheel irrigation purpose के लिए, the spinning wheel in weaving, और जो spinning wheel का use हो रहा है weaving के लिए, बुनाई के लिए, and firearms in combat, और firearms का use किया जा रहा था army में. New food and beverages arrived in the subcontinent. Indian subcontinent में नए नए food items और drinking beverages available हो गए, जैसे कि food items, potatoes, corn, chili, tea and coffee. All these innovation came along with people. और ये सारी innovation जो new techniques हैं, वो सारी चीजें कहाँ से आईं? लोगों के साथ आईं. Brought other ideas with them as well. और जैसे जैसे लोग आते थे नए नए ideas देते थे. As a result, और इसका result क्या था? This was a period of economic, political, social and cultural changes. इसीलिए बहुत सारी changes आईं economically, politically, socially और cultural changes आईं. Now, after the death of Harsha, जैसे कि हर्षवर्धना की death हुई, North India witnessed the rise of several independent country. North India में कुछ इंडिपेंडेंट कंट्रीज ने राइज करना शुरू किया एज अ रिजल्ट ऑफ द ब्रेकअप ऑफ हिज एम्पायर, क्योंकि उसके एम्पायर का ब्रेकअप होने लगा. दिस किंगडम वर इंस्टेंटली एट लॉगर हेड विथ ईच अदर एज ईच वॉज ट्राइंग टू एस्टेब्लिश इट्स हेगेमनी ओवर द अदर्स. सभी लोग ट्राई कर रहे थे कि अपने अस्तित्व हासिल कर सकें. क्लियर? लोग एक दूसरे से चैलेंजिंग बिहेवियर रख रहे थे. दिस लैक ऑफ यूनिटी एंड पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, यही जो लैक ऑफ यूनिटी थी और पॉलिटिकल जो इंस्टेबिलिटी मीन्स एक जैसे पॉलिटिकल पार्टीज नहीं हो पा रही थी, हैड अ डिजास्ट्रस इफेक्ट ऑन इंडिया. इसने एक डिजास्ट्रस इफेक्ट छोड़ा इंडिया पे. एज ट्राइब्स फ्रॉम सेंट्रल एशिया एंटर्ड, क्योंकि जो ट्राइब्स थे सेंट्रल एशिया के, जो ट्राइबल ग्रुप थे, वो इंडिया में आ गए थ्रू द माउंटेन पासेस. कहाँ से? माउंटेन पासेस के थ्रू, माउंटेन रूट्स के थ्रू, इन द नॉर्थ वेस्ट एंड गोइंग ऑन टू एस्टेब्लिश माइटी एम्पायर्स. और अपना अस्तित्व यहाँ पे, अपना एम्पायर अस्तित्व क्या करने लगे? बैठाने लगे. नाउ टुडे मिडवल इंडिया हिस्ट्री इज सिनोनिमस विथ लॉन्ग एंड कंटिन्यूस सीरीज ऑफ पर्शियन, अफगान, तुर्किश एंड मंगोल डायनेस्टी. आज जो मिडवल इंडियन हिस्ट्री है वो सिनोनिमस है, ठीक है, विद द लॉन्ग कंटिन्यूस सीरीज ऑफ पर्शियन, क्योंकि लगातार चलती आ रही सीरीज पर्शियन की, अफगान की, तुर्किश एंड मंगोल डायनेस्टीज की, विच रूल्ड हेयर फ्रॉम 11 टू 18 सेंचुरी, जिन्होंने यहाँ पे रूल किया 11 सेंचुरी से लेकर 18 सेंचुरी तक. इन द अर्ली मिडवल पीरियड, अब जब मिडवल पीरियड की स्टार्टिंग थी उस फेज में, साउथ इंडिया रिमेन लार्जली अनअफेक्टेड बाय द इवेंट्स इन द नॉर्थ. साउथ इंडिया बिना इफेक्ट के था, कोई चेंजेस नहीं थे यहाँ पे. एंड प्रॉस्परस किंगडम सच एज चोलाज एंड राजपूताज फ्लरिश्ड. तो यहाँ पे चोलाज और राजपूताज के जो एम्पायर था वो फ्लरिश कर रहा था. दिस मार्क द एडवेंट ऑफ इस्लाम इन इंडिया. इसने क्या किया कि स्टार्टिंग कर दी इस्लाम की इंडिया में. द मुस्लिम एम्पायर इन इंडिया वॉज फाउंडेड बाय मोहम्मद ऑफ गौर. जो मुस्लिम एम्पायर था इंडिया में वो बनाया किसने? मोहम्मद ऑफ गौर ने. फर्स्ट द दिल्ली सल्तनत वॉज एस्टेब्लिश्ड. पहले दिल्ली सल्तनत इस्टेब्लिश हुई
और बाद में द मुगल्स केम टू पावर, और बाद में क्या हुआ कि मुगल्स पावर में आ गए. द वेरियस इन्वेडर्स इंट्रोड्यूस्ड इंडियंस टू न्यू रिलीजन, जितने इन्वेडर्स थे उन्होंने इंडियंस को एक नया रिलीजन दिखाया, मीन्स मुस्लिम रिलीजन. न्यू आइडियाज एंड न्यू वेज ऑफ थिंकिंग, नए तरीके, नए आइडियाज और सोचने का तरीका उनका अलग था. दिस लीविंग एन इनडेलिबल मार्क ऑन इंडियन कल्चर, इसलिए जो एक मार्क कहते हैं वो इंडियन कल्चर पे पड़ा. दिस पीरियड ऑल्सो सॉ न्यू स्टाइल्स ऑफ आर्ट एंड आर्किटेक्चर, इस पीरियड में नई स्टाइल्स आर्ट की और आर्किटेक्चर की देखने को मिली, ठीक है, बिल्डिंग स्टाइल्स की. एज अ रिजल्ट ऑफ इंटरमिंगलिंग ऑफ आइडियाज, क्योंकि बहुत सारे आइडियाज थे एक साथ मर्ज हो रहे थे, सोशल मूवमेंट सच एज सूफी एंड भक्ति टुक रूट एंड डेवलप. इस वजह से सूफी मूवमेंट और भक्ति मूवमेंट ने अपनी जड़ें पकड़ना स्टार्ट कर दिया. बाय द एंड ऑफ दिस पीरियड, जैसे ये पीरियड खत्म हुआ, द माइटी मुगल एम्पायर स्टार्टेड ब्रेकिंग अप, तो ये मुगल एम्पायर धीरे धीरे टूटने लगा. एंड द ब्रिटिश बिगेन टू एस्टेब्लिश देयर पावर इन इंडिया, इसके बाद ब्रिटिश ने अपनी पावर एस्टेब्लिश करनी शुरू कर दी इंडिया में. द इम्पैक्ट ऑफ ज्योग्राफी ऑन हिस्ट्री, जो इम्पैक्ट है ज्योग्राफिकल एरिया का हिस्ट्री पे. द ज्योग्राफी ऑफ एनी लैंड इज इंटीमेटली टाइड टू इट्स हिस्ट्री, किसी भी लैंड की ज्योग्राफी अल्टीमेटली टाइड अप होती है उसकी हिस्ट्री के साथ. एज इट हैज़ प्रोफाउंड इम्पैक्ट ऑन इट्स सोसाइटी, इकोनॉमिक्स, पॉलिटिक्स एंड कल्चर, क्योंकि उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट होता है सोसाइटी पे, इकोनॉमिक्स पे, पॉलिटिक्स पे और कल्चर पे उस पर्टिकुलर एरिया में. वन हैज़ टू अंडरस्टैंड द फिजिकल फीचर्स ऑफ अ लैंड, सभी को फिजिकल फीचर्स लैंड के पता होने चाहिए, क्वालिटीज़ पता होनी चाहिए, सो हैज़ टू अंडरस्टैंड द पीपल हु लिव देयर, क्योंकि ऐसे समझने के लिए कि कैसे लोग वहाँ पे रहते हैं. एज ज्योग्राफिकल कंडीशन इन्फ्लुएंस देयर इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट, क्योंकि जो वहाँ के लोग हैं वहाँ के ज्योग्राफिकल कंडीशन कैसी है वो इन्फ्लुएंस करेंगी डायरेक्टली इकोनॉमिक और सोशल डेवलपमेंट पे. क्लियर. थ्रू आउट ह्यूमन हिस्ट्री, ह्यूमन हिस्ट्री में देखें तो ग्रेट सिविलाइजेशन हैव फ्लरिश्ड इन रिवर वैलीज, बहुत बड़ी बड़ी सिविलाइजेशन फ्लरिश की किया है कहाँ पे, रिवर वैलीज में, मतलब रिवर बैंक्स में, नदी के किनारे, वेयर वाटर वॉज अवेलेबल अप्लेंटी, जहाँ पे पानी क्या है बहुत ज़्यादा अवेलेबल होने की वजह से एग्रीकल्चर पॉसिबल हो पाया. दो इंडिया लाइज इन एशिया, क्योंकि इंडिया एशिया में लाई करता है, इट इज़ फिजिकली कल्चरली डिफरेंट फ्रॉम रेस्ट ऑफ इट एज द माइटी हिमालयन रेंजेस विच स्ट्रेच फॉर ओवर 2,575 किलोमीटर अलॉन्ग इट्स नदर्न बॉर्डर हैव फॉर्म्ड अ डिस्टिंक्ट नेचुरल बॉर्डर फॉर द इंडियन सब कॉन्टिनेंट विच कंप्राइज द प्रेजेंट डे कंट्री सच एज इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल एंड श्रीलंका. क्या है कि फिजिकली कल्चरली हमारा इंडिया क्या है, डिफरेंट है बाकी कंट्रीज से, क्योंकि यहाँ पे हिमालयन रेंजेस हैं जो स्ट्रेच करते हैं 2,575 किलोमीटर, ठीक है, नदर्न बॉर्डर्स पे, और एक नेचुरल बॉर्डर क्रिएट करते हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, ठीक है, विच कंप्राइज द प्रेजेंट डे कंट्रीज, जिसमें प्रेजेंट डे की कंट्रीज जैसे इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, श्रीलंका आते हैं. दस इट इज़ फार मोर प्रूडेंट टू कंसिडर द इंडियन सब कॉन्टिनेंट टू स्टडी द इम्पैक्ट ऑफ ज्योग्राफी ऑन द हिस्ट्री ऑफ इट्स पीपल, इसीलिए ज्योग्राफिकल इम्पैक्ट हिस्ट्री पे पड़ता ही है. नेचर हैज क्लियरली सेग्रीगेटेड इंडियन सब कॉन्टिनेंट फ्रॉम रेस्ट ऑफ एशिया, नेचर ने मतलब हमारी प्रकृति ने पहले ही इंडियन सब कॉन्टिनेंट को एशिया के दूसरे पार्ट से भिन्न कर दिया है. कैसे, इट इज़ अ पेनिनसुला विच इज़ बाउंड बाय ओशियन ऑन इट्स थ्री साइड, इंडिया एक पेनिनसुलर कंट्री है क्योंकि इसके थ्री साइड पे क्या है, ओशियन प्रेजेंट है, एंड द हिमालयन ऑन इट्स नॉर्दर्न बॉर्डर, और हिमालयन रेंजेस इसके नॉर्दर्न बॉर्डर में है. दो द हाई माउंटेन डिटर्ड मोस्ट ऑफ दोज हु विश टू कन्वर दिस लैंड, इसीलिए जो हाई माउंटेन है उसने बैरियर क्रिएट किया कि उन लोगों के लिए जो यहाँ पे अब लैंड को कैप्चर करना चाहते थे. द माउंटेन पासेज अलाउड द रेजिलियंट ट्रेवल एंड इन्वेडर टू एंटर द इंडिया कंट्री, जो माउंटेन बैरियर टाइप काम करता है वो क्या करता है कि जो दूसरे ट्रेवलर्स या इन्वेडर है वो कंट्री में आने से रोकता है. द आर्यन वर द फर्स्ट वंस थ्रू दिस रूट, आर्यंस ने फर्स्टली इस रूट पे आए वो इस रूट से. द अरब आर्मीज केम डाउन द खाइबर पास इन 1001 CE, मीन्स 1001 CE. द अब अरब आर्मीज ने एंटर किया थ्रू खाइबर पास कब, 1001 CE कॉमन एरा. द हंस तुर्क्स एंड द मंगोल्स ऑल्सो इन्वेडेड इंडिया, हंस ने, तुर्क्स ने और मंगोल्स ने भी इंडिया को कैप्चर किया. द अरब ट्रेडर्स हैड बीन विजिटेड
वेस्टर्न कोस्ट सिंस 712 CE. क्लियर. द अरब ट्रेडर्स ने भी विजिट किया वेस्टर्न कोस्ट के थ्रू सिंस 712 CE. ऑल दीज कॉन्टैक्ट्स एंड इन्वेशन ब्रॉट इन फॉरेनर्स अलॉन्ग विद देयर कस्टम्स एंड कल्चर विद इनवेरिएबली गॉट मिंगल्ड विद द लोकल कल्चर. क्योंकि बहुत सारे फॉरेनर्स इंडिया में आ रहे थे तो वो अपने साथ कस्टम्स और बिलीव्स भी लेकर आए, ठीक है, रीति रिवाज, जो अल्टीमेटली मिक्सअप हो गया हमारे लोकल कल्चर के साथ. दीज नदन पासेस ऑल्सो अलाउड ट्रेड लिंक, और यही नदन पासेस ने अलाउ किया ट्रेड लिंक्स को, ठीक है, ट्रेड और कॉमर्स की लिंक्स को. यहीं से ट्रेड और कॉमर्स टेक अवे किया जाता था विद चाइना एंड टिबेट, चाइना और टिबेट से, एंड हेल्प इन द स्प्रेड ऑफ बुद्धिज्म टू दीज कंट्रीज. और इसी वजह से जो बुद्धिज्म है वो क्या है, स्प्रेड होने लगा. क्लियर. द डिस्टिंक्ट फिजियोग्राफिक फीचर्स ऑफ इंडिया हैव हेल्प टू डेवलप इट्स हिस्ट्री डिफरेंटली इन इट्स डिफरेंट रीजन. जो हमारी डिस्टिंक्ट फिजियोग्राफिक फीचर्स हैं इंडिया के अलग अलग, ठीक है, उसने जो अलग अलग फिजिकल फीचर्स हैं इंडिया के, उन्होंने हेल्प किया डेवलपमेंट के लिए उसके हिस्ट्री को अलग अलग हर पार्ट में. दस द इंदस एंड द गंगा बेसिन गेव राइज टू फर्टाइल नदन प्लेन्स. इसीलिए जो इंदस और गंगा बेसिन है उन्होंने राइज दिया फर्टाइल नदन प्लेन्स. जो एरिया नॉर्थ साइड में है, ठीक है, नदन प्लेन्स एरिया, वो बहुत ही फर्टाइल है, बहुत ही उपजाऊ है. क्यों? क्योंकि यहाँ पे अवेलेबिलिटी ऑफ इंदस एंड गंगा रिवर्स. द सीट ऑफ मैनी ग्रेट एम्पायर्स. यहीं पे बहुत सारे बड़े बड़े एम्पायर्स थे. वन ऑफ द अर्लीस्ट ह्यूमन सिविलाइजेशन. यहीं पे बहुत ही पुराना सिविलाइजेशन, ह्यूमन सिविलाइजेशन, जहाँ पे लोग रहने लगे, द हरप्पा सिविलाइजेशन. वो था हरप्पन सिविलाइजेशन. नाउ डेवलप्ड क्लोज टू रिवर इंदस. जो कहाँ पे डेवलप हुआ ये सिविलाइजेशन, इंदस रिवर के पास. द हिमालयस ऑल्सो हेल्प टू ब्रिंग प्लेंटीफुल रेन. हिमालयस से भी बहुत ज़्यादा बारिश होती है, विच मेड दिस रीजन मोर फर्टाइल. जिसकी वजह से ये रीजन, नदन रीजन, बहुत ही ज़्यादा फर्टाइल हो जाता है, उपजाऊ हो जाता है. द रिवर्स ब्रिंग नेविगेबल ऑल्सो हेल्प इन द ग्रोथ ऑफ ट्रेड एंड कॉमर्स. और रिवर्स हैं तो नेविगेबल ट्रेड और कॉमर्स भी हो सकता है, ठीक है, जिसने ट्रेड और कॉमर्स को बहुत ही बढ़ावा दिया. दिस हेल्प इन द ग्रोथ ऑफ ग्रेट अर्बन सेंटर. इसी वजह से ग्रेट अर्बन सेंटर का ग्रोथ भी हुआ, जैसे कि प्रयाग एंड कन्नौज. हेंस दिस रीजन वॉज ऑल्सो अंडर कॉन्स्टेंट थ्रेट फ्रॉम इन्वेडर. और क्योंकि यहाँ पे सारी अवेलेबिलिटी है, ठीक है, ज़्यादा एडवांटेजेस हैं, तो इस रीजन में हमेशा डर रहता था इन्वेडर्स का, और बहुत सारे युद्ध भी होते थे. एंड मैनी वॉर्स वो फॉट बिटवीन किंग्स टू स्क्वायर फर्टाइल लैंड्स नियर द रिवर्स. इस लैंड को कैप्चर करने के लिए किंग्स के बीच में लड़ाइयाँ होती रहती थी. टूवर्ड्स द साउथ ऑफ द नदन प्लेन्स लाई द विंध्या एंड सतपुरा रेंजेस. नदन प्लेन्स में विंध्या और सतपुरा रेंजेस में विच प्रोवाइड अ नेचुरल बैरियर. जो क्या एक नेचुरल बैरियर क्रिएट करता है. एंड डिस्करेज द साउथवर्ड मूवमेंट द टर्क्स एंड द मुगल्स. जिसने डिस्करेज कर दिया मूवमेंट को, ठीक है, वॉर्स को टर्क्स और मुगल्स की. दस द डेक्कन एंड द साउथ विच लाई इन द साउथ ऑफ दीज माउंटेन फेस्ड फ्यूअर थ्रेट्स. इसलिए जो डेक्कन प्लेट्यू रीजन या साउथ रीजन था इंडिया का, उसमें कम डर रहता था इन इस तरह की लड़ाइयों के लिए. एंड डेवलप एंड यूनिक कल्चर एंड हिस्ट्री ऑन देयर ओन. और यहाँ पे क्योंकि यहाँ पे कोई ज़्यादा लड़ाइयाँ होती नहीं थी, ठीक है, किंग्स कैप्चर करने के लिए वहाँ पे जाते भी नहीं थे क्योंकि नेचुरल बैरियर था, तो यहाँ पे अलग कल्चर, यूनिक कल्चर देखने को मिला. उस टाइम पे यूनिक कल्चर डेवलप हुआ. द डेक्कन प्लेट्यू हैविंग नॉन पेरिनियल रिवर्स डेवलप इरीगेशन सिस्टम. डेक्कन प्लेट्यू में जो पेरिनियल रिवर ना होने की वजह से वहाँ पे डेवलप किया इरिगेशन सिस्टम को सिंचाई करने के लिए. द लॉन्ग कोस्ट लाइन ऑफ साउथ हेल्प इन द डेवलपमेंट ऑफ स्ट्रॉन्ग नेवीज. और जो लंबी कोस्ट लाइन है साउथ की, उसने हेल्प किया स्ट्रॉन्ग नेवीज को इस्टेब्लिश होने में. कौन, किसके, बाय द चोलाज एंड पांड्या किंगडम विच अफोर्डेड देम टू इस्टेब्लिश लार्ज एम्पायर. जहाँ पे लार्ज एम्पायर इस्टेब्लिश हो पाया उनका, चोला का और पांड्या का, विच एक्सटेंडेड अक्रॉस इंडिया सब इंडियन ओशन एंड इंक्लूडेड श्रीलंका एंड इंडोनेशिया. और जहाँ पे इंडियन ओशन से होते हुए यहाँ पे इंक्लूड कौन कौन था, श्रीलंका और इंडोनेशिया भी. दिस ऑल्सो लेड टू रोज ऑफ नंबर ऑफ पोर्ट्स. इसी वजह से बहुत सारे पोर्ट्स का डेवलपमेंट हुआ एंड हेंस फैसिलिटेटेड ट्रेड एंड कॉमर्स. और यहीं से ट्रेड और कॉमर्स चलता था. एंशियंट इंडिया रिलेशन विथ मेसोपोटामिया. पुराने एंशियंट इंडिया में
रिलेशंस थे किसके साथ, मेसोपोटामिया एंड मेनी साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज फॉर ट्रेड एंड कॉमर्स। टर्म्स टू डिस्क्राइब द इंडियन सब कॉन्टिनेंट थ्रू आउट इट्स कलरफुल हिस्ट्री, क्योंकि ये कलरफुल हिस्ट्री है, ठीक है। द इंडियन सब कॉन्टिनेंट हैज़ बीन कॉल्ड बाय अस नेम्स, बहुत सारे नेम्स से बुलाया जाता है इंडियन को, सब कॉन्टिनेंट को। बहुत सारे लोग आए थे तो जिन्होंने जैसे आए वैसे वैसे नेम्स रखे इंडिया के। आफ्टर द अराइवल ऑफ द आर्यन एंड स्प्रेड ऑफ वैदिक कल्चर, जैसे कि आर्यन आए, ठीक है, आर्यन आए और स्प्रेड हुआ वैदिक कल्चर का, नदर्न इंडिया केम टू बी नोन एज आर्यवर्त और द लैंड ऑफ आर्यंस। जो नदर्न इंडिया है उसका नेम पड़ा आर्यवर्त, या तो जिसका मतलब था लैंड ऑफ आर्यन, मीन्स आर्यंस की भूमि। इंडिया वॉज ऑल्सो कॉल्ड भारतवर्ष और लैंड ऑफ भारत, इंडिया को भारतवर्ष भी कहते हैं, जिसका मतलब है लैंड ऑफ भारत, भारत की भूमि। वेयर हिज डिसेंडेंट्स लिव्स, जहाँ पे उनके डिसेंडेंट रहते हैं, मीन्स लोग रहते हैं। भारत इज अ मिथिकल किंग, भारत कौन है, एक मिथिकल किंग थे हु इज बिलीव टू हैव कॉन्कर्ड एंड रूल ओवर होल ऑफ द इंडियन सब कॉन्टिनेंट, जिनके बारे में ये जाना जाता है कि उन्होंने पूरी कंट्री पे रूल किया था, पूरी कंट्री पे। भारत वॉज ऑल्सो द नेम ऑफ ट्राइब, भारत ट्राइबल ग्रुप का भी नेम था, हु इनहेबिटेड इंडिया ड्यूरिंग द ऋग वैदिक पीरियड, जिसने इन्वेट किया था, ठीक है, इनहेबिटेड मीन्स यहाँ रहते थे, इन्वेट किया था, क्लियर, किस टाइम पे, ऋग वैदिक पीरियड पे। ड्यूरिंग द वैदिक एज इट वॉज कॉल्ड सप्त सिंधु, वैदिक एज के टाइम पे इंडिया को सप्त सिंधु कहते थे, और द लैंड ऑफ सेवन रिवर्स, या जिसका मतलब क्या होता है, लैंड ऑफ सेवन रिवर्स, सात नदियों की भूमि। द रिवर्स बींग, अब रिवर्स कौन कौन सी थी, इंदस, झेलम, चेनाब, रवि, ब्यास, सतलज एंड मिथिकल सरस्वती। द अर्लीस्ट रिफरेंस टू द नेम इज फाउंड इन जेंट अविस्टा, जो पहली बहुत पुरानी रेफरेंस हमें मिली वो कहाँ से, जेंट अविस्टा से, जो कि एक होली बुक है, द होली बुक ऑफ पारसीज, पारसीज की, वेयर इट इज कॉल्ड हप्त हिंदू, जहाँ पे जी कहते हैं हप्त हिंदू। इन संस्कृत द पार्शियन एच इज रिप्लेस्ड बाय एस, संस्कृत में एच को रिप्लेस किया गया एस से। दस इंडिया वॉज कॉल्ड सिंधु और हिंदू फ्रॉम एशियंट टाइम, इसलिए इंडिया को सिंधु कहा जाता है या फिर हिंदू कहा जाता है पुराने समय से। अकॉर्डिंग टू अनदर थ्योरी, अगर दूसरी थ्योरी के से देखें, द टर्म हिंदू इज डिराइव फ्रॉम द संस्कृत वर्ड इंदू, जो टर्म है, वर्ड है हिंदू, उसको लिया गया संस्कृत वर्ड इंदू से। अनदर नेम फॉर सोमा, जिस दूसरा नाम है सोमा का, सोमा क्या है, द ड्रिंक ऑफ द वैदिक पीपल, पुराने लोग, पुराने जो लोग थे वैदिक पीपल वो लोग, ठीक है, उनकी ड्रिंक थी, विच प्लेड एन इम्पॉर्टेंट रोल इन द परफॉर्मेंस ऑफ देयर रिचुअल, जो एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती थी उनके रीति रिवाजों में, ठीक है, एज इट वॉज ऑफर टू गॉड, क्योंकि इस ड्रिंक को गॉड को ऑफर किया जाता था, दिया जाता था, चढ़ाया जाता था, एंड कंज्यूम बाय द पीपल, और लोगों के द्वारा कंज्यूम किया जाता था। हेंस द हिंदूज वर द पीपल हु ड्रैंक इंदू, इसलिए जो हिंदूज हैं वो उस टाइम पे इंदू को पीते थे, दैट मीन्स सोम, एंड वर ब्लेस्ड बाई इट, और ब्लेस्ड थे। एंड द लैंड वेयर दे लिव्ड केम टू बी नोन एज हिंदुस्तान, और जहाँ वो रहते थे मीन्स इंडिया, उसका नाम हो गया हिंदुस्तान। इन बुद्धिस्ट लिटरेचर द कंट्री इज कॉल्ड जम्बूद्वीप, बुद्धिस्ट लिटरेचर से देखें तो इंडिया का नाम है जम्बूद्वीप, और द लैंड ऑफ रोज एप्पल ट्री, या तो आईलैंड किसका, रोज एप्पल ट्री का। द चाइनीज कॉल्ड इट टिन चू और द हेवनली किंगडम, चाइनीज ने इंडिया को टिन चू नाम दिया, जिसका मतलब होता है हेवनली किंगडम। द नेम इंडिया इज डिराइव फ्रॉम ग्रीक वर्ड, इंडिया का नेम ग्रीक वर्ड से डिराइव किया गया, इंडी जो वर्ड है, इंडी, बाय विच द ग्रीक्स न्यू द रिवर इंदस, क्यों, क्योंकि रिवर इंदस से इसका नाम पड़ा। द ब्रिटिश कॉल्ड इट इंडिया और ब्रिटिश ने नेम दिया इंडिया। सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन फॉर मिडवल हिस्ट्री, अब इंफॉर्मेशन हमें कहाँ से मिले मिडवल हिस्ट्री के बारे में, सोर्सेज क्या हैं। हिस्टोरियंस यूज डिफरेंट टाइप्स ऑफ सोर्सेज टू लर्न अबाउट द पास्ट डिपेंडिंग अपॉन द पीरियड ऑफ स्टडी एंड देयर नेचर ऑफ देयर इन्वेस्टिगेशन। हिस्टोरियंस अलग अलग टाइप के सोर्सेस को, ठीक है, लर्न करते हैं, एंड और जो पास्ट डिपेंड होता है उन सोर्सेज पे, ठीक है, तब वो अपनी स्टडी कंप्लीट करते हैं, और जैसे जैसे वो इन्वेस्टिगेट करते हैं उसे क्रॉस चेक भी करते हैं टू मेक श्योर द एक्यूरेसी ऑफ फैक्ट, ये जानने के लिए कि जो उन्होंने फैक्ट कलेक्ट किए हैं वो सही है कि नहीं, ठीक है,
दे क्रॉस चेक इट फ्रॉम डिफरेंट सोर्सेज, तो अलग अलग सोर्सेज का यूज करके वो उसे क्रॉस चेक करते हैं. टू लर्न अबाउट द हिस्ट्री ऑफ द एंशियंट पास्ट, हिस्ट्री के बारे में जो बीत चुका है, ठीक है, जो पीरियड उसके बारे में जानने के लिए, द हिस्टोरियंस डिपेंड अपॉन आर्कियोलॉजी, जो हिस्टोरियन है वो डिपेंड करते हैं वेरियस आर्कियोलॉजीज पे, वेयर दे स्टडी द रिमेन्स एंड अदर ऑब्जेक्ट डग आउट फ्रॉम द एंशियंट सेटलमेंट. ये आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स कैसे मिलते हैं, जमीन जो एंशियंट सेटलमेंट होता है वहाँ से, जमीन से जो भी प्रूफ्स मिलते हैं, ठीक है, जमीन से निकाला जाता है, क्लियर, तो वो हो गई हमारी आर्कियोलॉजी, आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स. उसके बाद उसकी स्टडी की जाती है कि बहुत पुराने समय में कैसी चीज़ें थीं, क्या चीज़ें थीं, तब उसके बारे में हिस्टोरियंस रीड आउट करते हैं. दिस रिमेन्स में कंप्राइज ऑफ एंशियंट बिल्डिंग, अब इन रिमेन्स में बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, जैसे कि बिल्डिंग्स पुरानी, ग्रेव्स, ठीक है, ताबूत, सील्स, अलग अलग टाइप की सील्स, पीसेज ऑफ पॉटरी एट्सेट्रा. आफ्टर द डिस्कवरी ऑफ राइटिंग, जब राइटिंग की डिस्कवरी हो चुकी थी, दे स्टडीज द रिलीजियस एंड सेकुलर राइटिंग, इंस्क्रिप्शन एंड कॉइन्स, तो उन्होंने स्टडी किया अलग अलग रिलीजियस या सेकुलर राइटिंग्स के बारे में, ठीक है, कि उस टाइम पे कैसी राइटिंग्स थी, क्या राइटिंग्स थी, क्या लिखते थे, ठीक है, इंस्क्रिप्शन, रिटन फॉर्मेट्स थे, एंड कॉइन्स, और कॉइन्स, मेटल ऑब्जेक्ट्स, ये सारी चीज़ें. आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज क्या क्या थे, बिल्डिंग्स एंड मॉन्यूमेंट्स, अ लार्ज नंबर ऑफ बिल्डिंग वो बिल्ड ड्यूरिंग द मेडिवल पीरियड, बहुत सारी बिल्डिंग्स बनी मेडिवल पीरियड के टाइम पे, जो ये प्रूफ करती हैं कि उस टाइम मेडिवल पीरियड में कौन कौन सी एक्टिविटीज टेकिन प्लेस थी. एंड सम फेमस वंस आर द मॉस्क्यूज सच एज जामा मस्जिद, और बहुत फेमस हैं मेडिवल पीरियड के टाइम से हैं, जैसे कि जामा मस्जिद, टेम्पल सच एज बृहदेश्वर टेम्पल, मंदिर जैसे कि बृहदेश्वर टेम्पल, टावर सच एज कुतुब मीनार, ये सारे मेडिवल हिस्ट्री के टाइम पे ही बने. फोर्ट्स ऑफ दिल्ली, आगरा, ग्वालियर एंड मंडू, एंड म्यूजोलियम सच एज ताजमहल एंड हुमायूं टॉम, ऑल दीज बिल्डिंग टेल अस अबाउट द एक्सीलेंट आर्टिस्टिक एंड आर्किटेक्चुरल स्किल, ये सारी चीज़ें हमें यही प्रूव करती हैं कि उस टाइम पे जो बिल्डिंग थी उन्हें बनाने वाले लोग बहुत ही आर्टिस्टिक थे. उस टाइम के आर्टिस्टिक फीचर्स हम देख सकते हैं, आर्किटेक्चुरल स्किल्स कितनी अच्छी थी, क्लियर, ये सारी बिल्डिंग्स ये प्रूव करती हैं. द मटेरियल्स यूज इन फॉर्म us about the mining and craftsmanship, while the temple architecture tell us of the advanced engineering skill of the people. ये सारी चीज़ें, ठीक है, माइनिंग स्किल्स भी शो करती हैं, क्राफ्टमैनशिप कैसे वहाँ पे आर्ट एंड क्राफ्ट वर्क कितना अच्छा था, ठीक है, सारी चीज़ें एडवांस इंजीनियरिंग स्किल का यूज़ करते थे उस टाइम पे भी लोग, क्लियर. इंस्क्रिप्शन, इंस्क्रिप्शन क्या है, सेवरल कॉपर प्लेट्स फ्रॉम द मिडवल पीरियड हैज़ बीन फाउंड, बहुत सारे कॉपर प्लेट्स टाइप मटेरियल, ठीक है, वो मिले हैं कहाँ से, अराउंड द टेम्पल इन साउथ इंडिया. साउथ इंडिया में जो टेम्पल, मतलब उस टाइम के कुछ कॉपर प्लेट्स मिले हैं मिडवल पीरियड पे के टाइम की. द दे वर रिटन इन डिफरेंट लैंग्वेजेस, जिन पे अलग अलग लैंग्वेजेस से लिखा हुआ है, एट डिफरेंट प्लेसेस, अलग अलग प्लेसेस पे, एंड एट डिफरेंट टाइम्स, और अलग अलग टाइम पे वो सारी चीज़ें लिखी गई हैं, ठीक है, वो टेम्पल के पास, टेम्पल की, ठीक है, वॉल्स पे. इंस्क्रिप्शन प्रोवाइड इंफॉर्मेशन अबाउट द पॉलिटिकल एंड रिलीजियस एक्टिविटी ऑफ द पीरियड, ये इंस्क्रिप्शन जो रिटन वर्क है वो हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती हैं कि उस टाइम की पॉलिटिकल और रिलीजियस एक्टिविटी कैसी थी. द इम्पॉर्टेंस ऑफ द इंस्क्रिप्शन कैन बी गॉज फ्रॉम द फैक्ट दैट द इंफॉर्मेशन अबाउट द बंगाल सल्तनत, अब जो इम्पोर्टेंस है इंस्क्रिप्शन की वो हम आंक सकते हैं उस फैक्ट से जब इंफॉर्मेशन हमें मिली बंगाल सल्तनत के बारे में. वॉज ग्लीन एंड ब्रेन ऑफ दिस इट्स सुल्तान्स वो एस्टैब्लिश सोली ऑन द बेसिस ऑफ एपिग्राफिक सोर्सेज, इन्हीं सोर्सेज से हमें बंगाल सल्तनत के बारे में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिली. अब स्कल्पचर, दीज आर इम्पॉर्टेंट हिस्टोरिकल इवेंट्स एविडेंसेस एज दे प्रोवाइड इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन अबाउट द लाइफ ऑफ द पीपल. स्कल्पचर मीन्स क्या होता है, मूर्तियाँ. मूर्तियाँ हमें क्या बहुत इंपॉर्टेंट एविडेंस प्रोवाइड करती हैं, प्रूफ प्रोवाइड करती हैं, ठीक है, उस टाइम के लोगों की लाइफ के बारे में, द रिलीजियस बिलीव्स एंड द कस्टम ऑफ दैट टाइम, जो रिलीजियस बिलीव हैं उस टाइम के, और उस टाइम पे कौन कौन से रीति रिवाज, कैसे रीति रिवाज फॉलो होते थे उस टाइम पे, हमें इन स्कल्पचर, इन मूर्तियों से पता चलता है. मिडवल इंडिया इज नाइल्ड विथ अ ह्यूज वैरायटी ऑफ स्कल्पचर, मिडवल इंडिया में बहुत सारे वैरायटीज ऑफ स्कल्पचर्स बनाए जाते थे, बोथ इंडिजीनियस एंड फॉरेन. यहाँ पे जो स्कल्पचर मूर्तियाँ थी वो इंडियन भी थी, मतलब यहाँ के लोग भी बनाते थे बहुत अच्छे स्कल्पचर मूर्तियाँ, और फॉरेनर्स भी बनाते थे, मतलब फॉरेन से भी
स्कल्पचर्स के प्रूफ मिले हैं। कॉइन्स, कॉइन्स द पीसेस ऑफ मेटल्स विच वर यूज्ड एज मनी, वो पीस मेटल के जिसको पैसे के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, आर कॉल्ड कॉइन्स, उन्हें कॉइन्स कहते हैं। दे आर यूजुअली साउंड बट सम हैड अदर शेप एज वेल। देखिए, कुछ के तो फिक्स शेप होते हैं कॉइन्स के, लेकिन अलग अलग शेप के भी मिले हैं। द स्टडी ऑफ कॉइन इज कॉल्ड न्यूमिस्मैटिस्ट, जो स्टडी है कॉइन्स की उसे न्यूमिस्मैटिस्ट कहते हैं। पेंटिंग्स भी उस टाइम के, ठीक है, आर्कोलॉजिकल सोर्सेज में से एक हैं। पेंटिंग्स आर अनदर सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन अबाउट द मिडवल एज, मिडवल एज के बारे में हमें पेंटिंग्स के द्वारा भी इंफॉर्मेशन मिलती है। दे ऑल्सो थ्रो लाइट ऑन अदर एस्पेक्ट ऑफ द सोसाइटी, ये भी अलग लाइट थ्रो करते हैं, ठीक है, एक इम्फेसिस करते हैं दूसरे एस्पेक्ट की उस टाइम के सोसाइटी पे। एज टू हाउ पीपल ड्रेस्ड, कैसे लोग वहाँ उस टाइम पे ड्रेसिंग सेंस कैसा था, द कस्टम फॉलोड एंड द लाइफ ऑफ कॉमन पीपल ऑल्सो, और कैसे रीति रिवाज फॉलो किए जाते थे, ठीक है, पेंटिंग्स के द्वारा हमें आइडिया मिलता है, और कॉमन पीपल कैसे रहते थे। मोस्ट मिडवल किंग्स वर पैट्रॉन्स ऑफ आर्ट, ज़्यादा से ज़्यादा मिडवल किंग्स जो थे, ठीक है, वो आर्ट एंड क्राफ्ट के बहुत ही फॉन्ड ऑफ थे या शौकीन थे। एंड मैनी स्टाइल ऑफ पेंटिंग फ्लरिश्ड, और इसीलिए बहुत सारी स्टाइल पेंटिंग की उस टाइम पे फ्लरिश हो रही थी। मिनिएचर पेंटिंग ऑफ मुगल, मिनिएचर पेंटिंग, ठीक है, रियल पेंटिंग्स की तरह दिखती थी वो पेंटिंग्स, मुगल के टाइम पे ये फ्लरिश हुई। डिपिक्ट द कोर्ट लाइफ, उस टाइम के कोर्ट लाइफ के बारे में बताती हैं। तंजोर स्टाइल पेंटिंग ऑफ द पीरियड आर ऑल्सो वेरी फेमस। क्लियर। लिटरेरी सोर्सेज, द वेरियस हिस्टोरिकल राइटिंग्स, एपिक्स, प्लेस, बायोग्राफीज एंड नॉवल्स constitute the literary source for information about a particular place or period. बहुत सारे historical writings, epics, plays, biographies, novels, ये सारे मिलाकर literary source constitute करते हैं। literary source में कुछ भी हो सकता है जिससे information हमें written form में मिले about a particular place or period, किसी भी particular place के बारे में या फिर उस particular time के बारे में। मिडवल इंडिया हैज़ अ रिच कलेक्शन ऑफ लिटरेरी मटेरियल पेंड बाय किंग्स, कोर्ट पोएट, बार्ड्स एंड स्कॉलर्स, विच थ्रो लाइट ऑन सोसाइटी, इकोनॉमिक एंड एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ अ पर्टिकुलर पीरियड। हमें मिडवल इंडिया के बारे में बहुत सारा कलेक्शन मिला, लिटरेरी मटेरियल मिला, वो किंग्स के बारे में, ठीक है, कोर्ट पोएट्स के बारे में, स्कॉलर्स के बारे में, जिसने उस टाइम की सोसाइटी, इकोनॉमी और एडमिनिस्ट्रेशन उस पर्टिकुलर पीरियड में कैसा था उस बारे में इंफॉर्मेशन हमें प्रोवाइड की। इंडिजीनियस लिटरेरी सोर्सेज क्या हैं? इंडिजीनियस मीन्स इंडियन लिटरेरी सोर्सेज। द इंडियन मैन्यूस्क्रिप्ट फ्रॉम मिडिवल पीरियड वर फाउंड रिटन ऑन क्लोथ, पाम लीव्स, बैम्बू लीव्स, बार्क ऑफ ट्री एंड पेपर, एंड डील विद अ वैरायटी ऑफ सब्जेक्ट एज वाइड एज रिलीजन, साइंस, आर्ट, लिटरेचर एंड फिलोसफी। इंडियन मैन्यूस्क्रिप्ट, इंडियन लिटरेरी वर्क मिडिवल पीरियड के बारे में हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन देता है, ठीक है, और वो रिटन वर्क कहाँ पे हमें मिला है, क्लोथ पे, मतलब क्लोथ पे राइटिंग लिखी हुई थी, ठीक है, पाम लीव्स पे इंफॉर्मेशंस लिखी हुई थी, बैम्बू लीव्स पे, बार्क ऑफ ट्रीज एंड पेपर, जिसने बहुत सारे सब्जेक्ट्स के साथ डील किया, जैसे कि रिलीजन उस टाइम का कैसा था, साइंस, आर्ट, लिटरेचर एंड फिलोसफी। दे वर कंपोज्ड इन डिफरेंट लैंग्वेजेस। अब ये रिटन वर्क बहुत अलग अलग लैंग्वेजेस में लिखी हुई थी और स्क्रिप्ट में। But many of these chronicles became the victims of the ravage of time. लेकिन ये बहुत सारी चीज़ें हमें उस टाइम के advantages as well as disadvantages के बारे में भी बताते हैं। Foreign literary sources. Foreign literary sources. Medieval India witnessed many foreign visiting the countries as students, pilgrims, travelers and ambassadors. Medieval India में बहुत सारे ऐसे foreigners India में आए थे, जैसे कि as a student, pilgrim, traveler या फिर ambassador के रूप में। Their memories provide us interesting information about the social, political and economic condition. तो उनकी memories ने हमें interesting information हमारे social, political, economic conditions के बारे में बताया, ठीक है, medieval history के बारे में। Some chronicles penned by foreigners are as follows. कुछ foreigners ने इस बारे में लिखा भी, ठीक है, literary work भी provide किया, जैसे कि Tehkik in Hin by Al-Biruni, Persian traveler थे ये, clear? A voyage to East India by Sir Thomas Rowe, clear? इन्होंने अपने writings में लिखा इंडियन पीरियड के, मिडवल पीरियड के बारे में, कि उस टाइम पे कैसे कंडीशन थी, पॉलिटिकल वाइज एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था, ठीक है। थैंक यू एवरीवन।